Hello students, I hope you all are good. Today I am going to explain you chapter 9, the living organisms, characteristics and habitats. In this chapter, Paheli and Poocho, they both went on a vacation to so many places. The very first trip which they took was River Ganga in Rishikesh. There they climbed so many mountains and they feel very cold. And they saw so many kind of trees and the shape of the leaves of those trees are very different from the trees which they saw regularly. They saw the trees of oaks, pines and deodars. Then another trip they took towards Rajasthan. There they moved on camels and the temperature was very hot. They found cactus trees there and they took different kind of cactus plants with them. The another and the final trip they took towards the sea beach, that is Puri. There they saw beeches and casuarina trees. They had done so much fun and they have so many memories also. But one thing they observe that either the temperature is too cold, too hot, too dry, too humid, but there were living organisms everywhere of different kinds. So they tried to think of a place on earth where there may not be any living creatures. Because they were aisa ढूंढना चाहते थे, ऐसी प्लेस, ऐसी जगह जहाँ पर उन्हें किसी भी तरह का कोई भी लिविंग क्रिएचर देखने को ना मिले. सो व्हाट दे डिड, बूजो थॉट ऑफ प्लेसेस नियर हिज होम. उसने अपने घर के पास ही प्लेसेस ढूंढना शुरू करी. फर्स्ट इनसाइड द हाउस ही ट्राइड द कबर्ड्स. उसने सोचा इस कबर्ड में तो देखो कोई नहीं रह सकता, तो ही ओपन द कबर्ड. बट यू नो व्हाट, when he opened the cupboard he found one tiny spider inside the cupboard. Then he moved outside the house and everywhere he saw a living creature, either a small or a big. So what does it means? That there are living creatures everywhere, either the house is closed, the house is opened. The area is closed, the area is opened, in the field, in the garden, in the forest, in the mountains, in the hills, in the plains, everywhere there are living creatures but of different kinds. Now, organisms and the surroundings where they live. Another thought that occurred to Paheli and Poocho was about the kinds of living organisms that were present in different locations that they had visited. क्योंकि वो काफ़ी सारी लोकेशंस पे गए. काफ़ी सारी लोकेशंस पर जाने पर उन्होंने ये ऑब्जर्व किया कि लिविंग क्रिएचर्स तो हर जगह पर है, लेकिन उनके टाइप्स अलग अलग हैं. एक प्लेस पे अगर किसी टाइप के लिविंग क्रिएचर्स हैं तो दूसरे टाइप पे, दूसरे प्लेस पे किसी और टाइप के हैं. प्लांट्स में डिफरेंसेस हैं. द डेजर्ट हैड कैमल्स. डेजर्ट में कौन होता है? कैमल्स होते हैं. माउंटेन्स पे कौन होता है? पोलर बियर होते हैं, स्नो लियोपार्ड होते हैं, याक्स होते हैं. पूरी में उन्होंने देखा क्रैब्स ऑन द बीच, फिशेस, बिकॉज देयर वर सो मेनी फिशरमैन हु वर कॉट द फिशेस. एंड देन देयर डिड सीम टू बी सम क्रिएचर्स लाइक आंट्स दैट वर प्रेजेंट इन ऑल दीज डिफरेंट लोकेशंस. लेकिन आंट्स एक ऐसे इंसेक्ट्स थे जो उन्हें हर तरह के लोकेशंस पर दिखाई दिए, चाहे वो ड्राई था, चाहे कोल्ड था, चाहे कैसा भी टेम्परेचर था. So the kinds of plants found in each of these regions were so different from the plants of the other regions. लेकिन differences क्या थे? जिस तरह से differences living creatures में थे, animals में थे, उसी तरह से plants में भी differences थे. What about the surroundings in these different regions? Were they the same? तो surroundings भी अलग थी और हर region में differences of animals and plants था. Now the next thing is habitat and adaptation. हमारे कंट्री में अलग अलग टाइप के स्टेट्स हैं, अलग अलग टाइप के टेम्परेचर्स हैं. जैसे कि फिशेस कहाँ पे रहती हैं? पानी में रहते हैं. सो सी में जो वाटर होता है वो कैसा होता है? सॉल्टी होता है, जिसे हम सलाइन बोलते हैं. एंड द फिशेस विच आर इनसाइड दोज
or which live inside that water, they inhale the oxygen from the water only. Now, there is very little water available in the desert. On the other hand, desert mein bahut kam pani present hota hai. Wahan pe bahut zyada garam hota hai in the daytime. And at the night, the air become cooler, so temperature kafi thanda ho jata hai. The animals and plants of the desert live on the desert soil and breathe air from the surroundings. जो desert animals और plants होते हैं वो कहाँ से inhale करते हैं oxygen, कहाँ से air को breathe करते हैं? Desert soil से, यानी रेगिस्तान की मिट्टी में से. The sea and the desert are very different surroundings and we find very different kind of plants and animals in these two regions. दोनों ही अलग अलग type के regions हैं, differences हैं इनके climate में. So, the place where an organism lives, उसको हम बोलते हैं habitat, यानी वो जगह जहाँ पर कोई organism रहता है, चाहे वो sea हो, चाहे वो desert हो, चाहे वो mountains हो, चाहे वो plains हो, जिस area में कोई organism survive करता है, उस area को क्या बोलते हैं, उस region को बोलते हैं habitat, यानी habitat क्या हो गया, हमारा घर, habitat is a home. Habitat provide us food, water, air, shelter and other needy things to an organism. Several kind of plants and animals will live in the same habitat. Yani bahut sare tarah ke plants aur animals ek hi tarah ke habitat mein rehte hain. Lekin kuch organism aise hote hain jinme kuch specific फीचर्स या उनके कुछ स्पेसिफिक आदतें होती हैं, सर्टेन हैबिट्स होती हैं जो हेल्प करता है उनको उस हैबिटेट में अडैप्ट करने में, उस हैबिटेट में एडजस्ट करने में. दैट इज़ नोन एज अडैप्टेशन, यानी किसी भी हैबिटेट में अपने आप को एडजस्ट करना, दैट इज़ नोन एज अडैप्टेशन. देयर आर टू टाइप्स ऑफ हैबिटेट, वन इज कॉल्ड टेरेस्ट्रियल हैबिटेट. Now, what is terrestrial habitat? Terrestrial habitat वो habitat होता है in which the plants and animals live on land, यानी कि जो ज़मीन पे रहते हैं, like forest, grassland, deserts, mountains, coastal areas. On the other hand, there are animals and plants which live in water, यानी कि जो पानी के अंदर रहते हैं, they are known as aquatic habitat, or that habitat is known as aquatic habitat, for example river, ponds, oceans, lakes, etc. Okay, so the organisms need two types of components, or the habitat has two components. One is called biotic component and the other is called abiotic component. Now, what is biotic component? Plants, animals, microorganisms. यानी जिन जीवों में जान होती है, लिविंग थिंग्स आर नोन एज बायोटिक कंपोनेंट्स. एंड द एबायोटिक कंपोनेंट्स आर नॉन लिविंग थिंग्स लाइक फूड, एयर, सॉइल, वाटर, हीट, लाइट, रॉक्स, जो लिविंग थिंग्स को सर्वाइवल के लिए हेल्प करते हैं. यानी एबायोटिक फैक्टर्स बायोटिक कंपोनेंट्स को जीने में हेल्प करते हैं, सर्वाइव करने में हेल्प करते हैं. एक और टर्म होता है हमारा एसिमिटाइजेशन. ये क्या टर्म होता है? कभी कभी ऐसा होता है कि व्हेन वी यूज टू गो समवेयर फॉर फ्यू डेज एंड वी हैव टू एडजस्ट कि सराउंडिंग्स की वजह से हमें कोई प्रॉब्लम ना आए, तो दैट इज नोन एज एसिमिटाइजेशन. यू नो व्हाट, अडेप्टेशन इज नॉट अ वेरी फास्ट प्रोसेस. Adaptation is a very slow process. Why it is very slow process? Because if biotic factors like air, water, soil, it changes very slowly. बहुत धीरे धीरे change होते हैं. And those organisms which cannot adapt to these changes, जो इन changes में अपने आप को adapt नहीं करते हैं, नहीं ढालते हैं, they will die. And those animals and those creatures, those who adapt themselves in those changes, only they can survive. Okay, now
we have different terrestrial habitats. The very first terrestrial habitats is our desert. Desert, we have camels, and other than camels, we have snakes and rats. Now, camels are having long legs. Why they have long legs? Because sand is very hot, बहुत गर्म होती है, तो अपने आप उनकी बॉडी को हीट से बचाने के लिए दे हैव लॉन्ग लेग्स, क्योंकि लंबे पैर होंगे तो उनकी ऊपर की बॉडी तक हीट आसानी से नहीं पहुंच पाएगी. अदर देन डैट, कैमल्स यूरिनेट वेरी लेस, दे डू नॉट स्वेट, सो उनकी बॉडी में से वाटर का वेस्टेज बहुत कम होता है. दैट्स वाई दे कैन सर्वाइव ईजिली इन वाटर. ओके, दे हैव हम्प वेयर दे स्टोर द फैट एंड दे स्टोर द वाटर इन द बॉडी, क्योंकि वो एक ही बारी में काफ़ी सारा पानी ले लेते हैं. नेक्स्ट है हमारे रैट्स एंड स्नेक्स ऑल्सो सर्वाइव इन डेजर्ट्स, बट दे आर नॉट हैविंग द लेग्स. हाउ कैन दे लिव देयर? सो वॉट हैपन, दे मेक स्मॉल बरोज इन साइड द सॉइल, इन साइड द सैंड. इन द डे टाइम वेन इट वॉज टू हॉट, दे गो इन साइड दैट बरोज एंड दे लिव देयर. वेन द एयर बिकम कूलर इन द नाइट टाइम, दे कम आउटसाइड. So this is the way they stay in the deserts. On the other hand, if we talk about the plants, so there are cactus plants. So cactus plants are not having the leaves. They have the stem, and the photosynthesis, the process of photosynthesis takes place in the stem only. जो cactus plant की stem होती है उसमें एक waxy coating होती है, यानी चिकनी coating होती है, जो help करते हैं वाटर रिटेंशन में और वाटर कंजर्वेशन. ओके, नेक्स्ट वी हैव माउंटेन रीजन्स. माउंटेन रीजन्स एज यू ऑल नो वेरी कोल्ड, बहुत ठंड होती है, बहुत तेज हवा चलती है. जब हमारे यहाँ पे विंटर्स होते हैं तो वहाँ पर स्नोफॉल हो जाती है. सो देयर आर लार्ज वैरायटी ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स दोज हू आर लिविंग इन दैट माउंटेन रीजन्स. The mountain regions have the trees like oaks, pines and deodars, as we have discussed earlier. उनका जो shape होता है leaves का वो कैसा होता है? बहुत pointed होती है leaves, needle like होती हैं and slopey structure होता है, ताकि जो snowfall है या rain water है वो easily slide off हो सके. On the other hand, यहाँ पर जो animals survive करते हैं वो होते हैं snow leopard, yaks, goats, जो जिनमें क्या होता है लॉन्ग हेयर्स होते हैं या फिर बहुत फरी एनिमल्स होते हैं, क्योंकि वो जो फर होता है, जो लॉन्ग हेयर्स होते हैं, वो इनकी बॉडी को वार्म्थ प्रोवाइड करते हैं और इनको ठंड से बचाते हैं, प्रोटेक्ट देम फ्रॉम द कोल्ड ओनली. नाउ द स्नो लियोपार्ड जो है, ये पिक्चर जो है हमारा स्नो लियोपार्ड, इसके टोज और फीट्स तक में फर होता है ताकि इसे किसी भी तरह से ठंड ना लगे. दूसरी तरफ हमारे ये याक्स हैं, याक में बहुत लंबे हेयर्स होते हैं, बहुत लॉन्ग हेयर्स होते हैं. और जो ये गोट है, माउंटेन गोट, इसके जो लेग्स होते हैं इसमें बहुत लंबे हूव्स होते हैं, सो दैट इट कैन रन वेरी फास्ट इन द माउंटेन्स आल्सो. नेक्स्ट वी हैव ग्रासलैंड्स. ग्रासलैंड्स लाइक फॉरेस्ट, फॉरेस्ट में जंगल का राजा है हमारा लायन. लायन का कलर कैसा होता है? लाइट ब्राउन कलर का होता है, जो आसानी से अपने आप को ग्रासलैंड में यानी घास में, फॉरेस्ट में छुपा लेता है. लायन की जो आईज होती हैं वो फ्रंट साइड में होती हैं, तो जो उसका शिकार है यानी कि जो उसका प्रे है वो उसको बहुत इजीली कैप्चर कर लेता है, सोड और उस पर आई रखता है कि उसे किस तरह से उस पर अटैक करना है. लायन के पास बहुत लंबे क्लॉज होते हैं यानी कि पंजे होते हैं, जो फ्रंट टू लेग्स में होते हैं और वो उसकी टोज से कनेक्टेड होते हैं. दूसरी तरफ है डियर, जो उसका प्रे होता है. डियर बहुत तेज़ भागने वाला एनिमल है. डियर की जो आईज हैं वो साइड्स में होती हैं, एंड डियर्स हैविंग लॉन्ग ईयर्स, ताकि जो उसका साउंड है यानी कि जो डियर में हियरिंग पावर है वो बहुत स्ट्रांग होती है, उसको थोड़ा सा भी मोमेंट अगर सुनाई आता है कि उसको कोई पकड़ने वाला है या उसका कोई शिकार करने वाला है, कोई प्रेडेटर है उसका. प्रेडेटर कौन होता है? वो एनिमल जो दूसरे एनिमल पर अटैक करने वाला होता है.
सो वो बहुत तेज भाग जाता है। द ओनली वे डियर अपने आप को बचा पाता है वो क्या है उसका, उसकी रनिंग पावर। नाउ द वेरी फर्स्ट एक्वेटिक हैबिटेट इज ओशंस। फिश लिव इन वाटर। फिश हैव स्ट्रीमलाइंड बॉडीज जो आसानी से वाटर में मूव कर सकती हैं। देयर आर अदर एनिमल्स ऑल्सो लाइक स्क्विड्स एंड ऑक्टोपस। दोज हु ऑल्सो लिव इन वाटर इन सी बट दे डू नॉट हैव स्ट्रीमलाइंड शेप। लेकिन उनकी जो शेप है वो स्ट्रीमलाइंड नहीं है, और इसी वजह से वो लोग क्या करते हैं, जो सी का बेड होता है यानी कि जो सी का तला होता है, समुद्र का तला होता है, वो लोग वहाँ पे रहते हैं। एंड कैच एनी प्रे डैट मूव्स टुवर्ड्स देम। जो उनके पास कोई भी शिकार आता है तो वो उसको पकड़ लेते हैं और उस पर अटैक कर लेते हैं। हाउएवर व्हेन दे मूव इन वाटर, लेकिन जब ये पानी में मूव करते हैं तब क्या होता है, उनकी बॉडी ऐसे लगती है जैसे स्ट्रीमलाइंड ही है, क्योंकि उनका मूवमेंट स्ट्रीमलाइंड होता है। दे ऑल हैव गिल्स। इनके पास गिल्स होते हैं जो हेल्प करते हैं डिजॉल्व ऑक्सीजन को वाटर से लेने में, एब्जॉर्ब करने में। देयर आर अदर सी एनिमल्स, कुछ और भी सी एनिमल्स होते हैं लाइक डॉल्फिन्स एंड वेल्स। दे डू नॉट हैव गिल्स, इनके पास गिल्स नहीं होते हैं, बट दे हैव नॉस्ट्रल्स। लेकिन इनके पास क्या होते हैं, नॉस्ट्रल्स होते हैं। और ये ब्रीथ कैसे करते हैं, दे ब्रीथ विद दोज नॉस्ट्रल्स ओनली। अब नॉस्ट्रल्स की लोकेशन क्या है, नॉस्ट्रल की लोकेशन होती है ऑन द अपर पार्ट्स ऑफ देयर हेड, यानी सर के ऊपर के पार्ट पे। ये अलाउ करते हैं इनको ब्रीथ करने में व्हेन दे स्विम नियर द सर्फेस ऑफ वाटर, जब ये पानी के सर्फेस पर आते हैं। दे कैन स्टे इनसाइड फॉर लॉन्ग टाइम विदाउट ब्रीथिंग। डॉल्फिन्स और वेल्स में ये कैपेबिलिटी होती है कि ये काफ़ी लंबे समय तक बिना ब्रीदिंग के भी रह सकते हैं पानी के अंदर। ये पानी के सरफेस पे सिर्फ तभी आते हैं जब इनको क्या लेनी होती है, सांस लेनी होती है, ब्रीदिंग करनी होती है। देन वी हैव पॉन्ड्स एंड लेक्स नियर योर एरिया। यू हैव सीन सो मेनी पॉन्ड्स एंड लेक्स। आपने देखा होगा बहुत सारे एनिमल्स रहते हैं पॉन्ड्स में, बहुत सारे प्लांट्स भी ग्रो करते हैं। कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो आपको पॉन्ड्स या लेक्स के ऊपर दिखाई देते हैं। कन्फ्यूजन ये होता है कि ये ऊपर हैं तो फिर इनकी रूट कहाँ है, ये ऊपर कैसे हमें दिखाई दे रहे हैं। बट एक्चुअली ये बिल्कुल वैसे ही ग्रो करते हैं जैसे नॉर्मल प्लांट्स ग्रो करते हैं। इनकी जो रूट्स हैं वो सॉइल में फिक्स रहती हैं पानी के नीचे, क्योंकि नीचे सॉइल होती है फिर उसके ऊपर वाटर होता है। टेरेस्ट्रियल प्लांट्स में रूट्स नॉर्मली प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स एंड वाटर फ्रॉम द सॉइल। नॉर्मली जो हमारे यहाँ पर ज़मीन पे पेड़ लगे होते हैं उनका काम क्या होता है, ज़मीन से पानी खींचना, न्यूट्रिएंट्स लेना और फिर उनकी ग्रोथ होती है। लेकिन एक्वेटिक प्लांट्स में रूट्स आर मच रिड्यूस्ड इन साइज। जो रूट्स होती है वो काफ़ी छोटी होती है एंड उनका मेन फंक्शन होता है सिर्फ कि प्लांट को एक जगह पर पकड़ के रखना। जो स्टेम्स होती है इन प्लांट्स की वो बहुत लंबी होती हैं, हॉलो यानी कि खाली होती हैं, बहुत लाइट होती हैं। द स्टेम्स ग्रो अप टू द सर्फेस ऑफ वाटर वाइल द लीव्स एंड फ्लावर्स फ्लोट ऑन द सर्फेस ऑफ वाटर। स्टेम सिर्फ कहाँ तक होती है, पानी के सर्फेस तक, और पानी के सर्फेस के ऊपर जो आपको लीव्स और फ्लावर्स दिखाई देते हैं वो ऊपर ग्रो करते हैं। कुछ एक्वेटिक प्लांट्स आर सबमर्ज्ड इन वाटर। कुछ ऐसे भी प्लांट्स होते हैं जो पानी के बाहर नहीं निकलते हैं बल्कि वो पानी के अंदर ही रहते हैं। All parts of such plants are under water. उनके सारे parts, चाहे plants हो, चाहे leaves हो, चाहे flower हो, चाहे root हो, चाहे stem हो, वो सब पानी के अंदर ही होते हैं। Some of these plants have narrow and thin ribbon-like leaves. क्योंकि कुछ ऐसे plants होते हैं उनकी बहुत narrow यानी बहुत पतले और बिल्कुल ribbon की जैसे leaves होती हैं, बहुत नाजुक से leaves होती हैं। These can bend in the flowing water. जो बहते हुए पानी में bend हो जाते हैं यानी मुड़ जाते हैं। In some submerged plants, leaves are often highly divided through which the water can easily flow without damaging them. पानी की वजह से कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनकी लीव्स जो है अपने आप में आपस में इस तरह से डिवीजन कर लेती हैं ताकि जो वाटर रहकर उसमें से फ्लो करता है तो प्लांट को किसी तरह का हार्म नहीं होता है। फ्रॉग्स यानी कि मेंढक यूजुअली कहाँ रहता है, पॉन्ड्स में रहते हैं। फ्रॉग्स दोनों ही हैबिटेट्स में रहते हैं, इधर एक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल, क्योंकि वो पानी में भी रहते हैं और वो लैंड पे भी रहते हैं।
क्यों ऐसा होता है? बिकॉज उनके पास बहुत स्ट्रांग बैक लेग्स होते हैं, यानी उनके जो पीछे के लेग्स होते हैं वो बहुत स्ट्रांग होते हैं, जो उनको लीप करने में और अपने शिकार को पकड़ने में हेल्प करते हैं। दे हैव वेब्ड फीट, लेकिन उनके जो पैर होते हैं वो वेब्ड होते हैं, जो स्विमिंग करने में हेल्प करते हैं। नाउ वी हैव डिस्कस्ड ओनली अ फ्यू कॉमन एनिमल्स एंड प्लांट्स कंपेयर टू द वाइड वेराइटी डेट लिव इन डिफरेंट हैबिटेट्स, बट यू कैन ऑब्जर्व सो मैनी डिफरेंट टाइप ऑफ एनिमल्स इन टेरेस्ट्रियल हैबिटेट एज वेल एज इन एक्वेटिक हैबिटेट। द रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स वी विल डिस्कस इन अवर नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू एवरीवन।